बुखार कहिया से लागैया काल से ना भेलै बुखार के दवाई छै नहीं गोली तो खांसी है छै हां हद से ज्यादा भए रहल छै सुया लेबी सुया सुया ले ले नहीं लेबी तो हमर की जेतै मैं लेतो तो मैं लेतो अपन सुया की हेतै मैं तो सिर्फ लेते छूँ ये मुर्गियों मतलब दवा बढ़िया दवा से ठीक भए जाए जब बुखार रहते तब देना ज्यादा मुन्ना ठीक अभी है नहीं छै बुखार अभी हल्का फुल्का है अभी नहीं देना है ये आधा मुन्ना सुबह शाम कौन दवा छै ये एलर्जी की दवाई चाहिए सर्दी एलर्जी के एगो वो खांसी के ये खांसी के दवाई चाहिए आधा मुन्ना का 3 टाइम देना है सुइया नहीं लगता है सुइया नहीं सुया लेबे नहीं कर देबे कर दे लेना है सुया नहीं लेना ठीक है बिंदास रहो बुखार अथी है तो की दे दियो ना कहिया से बुखार लगे छै काल से सुया दिया दी लेबी ले ले ना गो छोड़ देना एगो जो फेर रात का जैसी है से तो भर रात पानी के पट्टी दलिए ये तते बुखार रहे अब नहीं लइए तो हम की जबरदस्ती जा सके छी बोलू ज्यादा खाइ छै तब कल फेल लाके नहीं हेतै तऽ ला के ना 10 11 के 1 2 3 4 1 2 3 350 तीनटा से 300 350 300 150 के दाम छै 133 कर दाम छै 60 कर दाम छै 100 में पैसा चार पहिलुकबो छै हम बिसरा अखनी नहीं गेल छै बाहर पैसा के बता हम कहां बिसरल छी आपके पैसा रख पहले को बताबे ना उधारी दा कते कते मोट के सिरिंज के देखिए उधर रही छै ओसे कमे मोटा के छै और दियो ना मैं 250 250 और 200 और दादा 250 लिया पकड़ो दवा चेंज कर दीजिए तो ना चेंज ना करी दवा ना चेंज करी छोटका दादी छै ना ना रेल दी दूटा के और दियो न तो 150 में तब काम चला दै छी ना ये 150 हम काम नहीं चलावे छी लागू पैसा आंख रखा वो पहलू को पैसा दे देना रह तू जब भैया बाहर में रहती है तो नहीं छै कल हाथ में तेल खाली छै से लोग से उधारी तो सब चीज ओ जते बाहर पैसा भेजते फिर आना जाने काम लागते त हमरा पहलू का 500 600 500 650 छै 650 650 एक छै 200 एक छै 200 कते याद करू ना हमरा याद छै ना अहाँ के याद नहीं है लेकिन हमरा याद छै या बच्चा मन खराब लागल सीधा दे ये पैसा नहीं है ओकर बाद और छै 200 एकर मन खराब बाद फिर 200 लागल उधारी तकर बाद एले त नहीं देलियो उधारी तो ओहा छूट गेल ओहिना तक बाद फेर घर आ गेल मोड़ दियो ना दादा पैसा कते तो कते 650 राखू 600 आ 200 800 1000 1000 हाँ किया है वो